उसने खुद को 1000 हीलियम गुब्बारों से बांध लिया और जैसे ही बारिश शुरू हुई वो हवा में उड़ गया। उसे लगभग 600 मील दूर एक कस्बे में उतरना था, लेकिन तूफान तेज हो गया और तूफान उसे उड़ाते हुए समंदर के पार ले गया। उसने दोस्तों को कॉल करके अपनी लोकेशन बताने की कोशिश की, लेकिन उसे जीपीएस चलाना नहीं आता था। कई हफ्तों तक इधर उधर भटकने के बाद आखिरकार वो उतरा तो उसने सामने देखा मुंबई की सबसे फेमस पीसी बिल्ड स्टोर को, जहां पर दीपावली ऑफर चल रहा है। ऐसा प्राइस मिल रहा है जो पूरे इंडिया में कोई नहीं दे सकता। उसने वहां पर अपना पीसी बिल्ड कराया और अपने फ्री गिफ्ट्स भी लिए और चला गया। तो आप किस चीज का इंतजार कर रहे हो?